अभी तो बहुत बेहतर है, पहले लाठी लेके चलता था मैं। बगैर ऑपरेशन के तो बहुत बेहतर है ये। मुतमिन है आप इलाज से? बिल्कुल 100%। कौन जोड़ के घुटने को ले बात करें। S4 हाँ ये लोग और वो 10 S5। ये ठीक है, ये तो आप बड़ा सा कोई आधे इंच का फर्क आ रहा है। जोड़ ना थोड़ा अनबैलेंस होने की वजह से, पूले वाला जोड़ है दाएं बाएं वाला, थोड़ा अनबैलेंस होने की वजह से ये टांग में थोड़ा सा फर्क आ रहा है। बॉडी सांस भी लो, सांस भी लो। आमिर साहब कहाँ से हैं आप? कराची से। कितनी देर से आपको इशू था? तकरीबन 2-2.5 साल हो गए। 2-2.5 साल से? हाँ जी। तो ये हुआ कैसे था आपको? मैं गिरा था, कहाँ से गिरे थे? मैं फिशिंग करते हुए गिरा था ठीक है, पत्थर के ऊपर। कहाँ कहाँ पर आपको तकलीफ आ रही थी? ये पीछे नीचे बैक बोन पे जी और नीचे मोरा पे, और ये L5 L4 का दर्द। ठीक है। तो अभी क्या सूरत हाल है आपके? अभी तो बहुत बेहतर है, पहले लाठी लेके चलता था मैं। हमारे बारे में कैसे पता चला आपको? मुझे फेसबुक से ही पता चला था और कुछ रिलेटिव है उन्होंने बताया था। देखने वालों को क्या मैसेज देते हैं कि यहाँ से इलाज करवाना चाहिए बगैर बहुत मेडिसिन के बहुत ऑपरेशन? करवाना चाहिए, अगर बगैर ऑपरेशन के तो बहुत बेहतर है ये। ठीक है, मुतमिन है आप इलाज से? बिल्कुल 100%। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया सर।